टेस्ट रैंकर एकमात्र ऐसी ऐप और वेबसाइट है जहां पर आपको सभी एग्जाम के सारे प्रीवियस क्वेश्चन मिल जाएंगे, वो भी हार्ड टू इजी ऑर्डर में लेवल वाइज प्रैक्टिस करने के लिए। टीसीएस के 2021 से लेकर 2024 तक पूछे गए इंग्लिश के सभी 10,000 क्वेश्चंस, जीएस के सभी 10,000 क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे और जीएस के सवाल तो सब्जेक्ट वाइज भी हैं और ये सभी आपके लिए फ्री है। यहाँ आपको मैथ्स और रीजनिंग के हजारों प्रीवियस सवाल चैप्टर वाइज फ्री प्रैक्टिस करने के लिए भी मिल जाएंगे। रेलवे के एग्जाम्स की तैयारी के लिए 3000 जीएस के क्वेश्चंस, जिसमें 1000 फिजिक्स के, 1000 केमिस्ट्री के, 1000 बायोलॉजी के फ्री अपलोड करवा रखे हैं। सिलेक्शन का पूरा सही, सटीक और धांसू जुगाड़ है केवल टेस्ट रैंकर ऐप पर। तो अभी जाइए प्ले स्टोर से इस ऐप को डाउनलोड करो और अभी से टेस्ट लगाना शुरू करो मेरे भाई।